असलामुअलैकुम जी। उम्मीद करने हैं जी सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो जी। मैं अज जरा ना अपना पहला विलाग स्टार्ट करने लगा जनाब। तो उम्मीद करना तुसा कि जरा ना हमारा पहला विलाग पसंद इसी है। तो असा अज जाई रहे हैं जी ट्रक्का ना एक लगी रहा है मेला इत्थे न्यूयार्क यूके ने अंदर। तो उत्थे असा जुलसा उत्थे बड़े बड़े सोहने बहुत ही आला किस्म ने उत्थे ट्रक सन। असा तुसा की दसां जी इत्थे ट्रक्का ना मेला किस तरीके ना होना आ, ठीक है ना। तो माड़े एक बहुत ही चंगे दोस्त है जी राजा जमील साहब, वो भी माड़े नाल जुलसन। तो हुण जुलसा उन्हां की भी पिकअप करसा तो नाल असां भी जुलसा, असां भी उत्थे करसा इंजॉय। तो तुसां भी साडे नाल करिया इंजॉय। तो अच्छो हुण जुल्ले आं राजे रंगी जुल्ले आं, पहले पिकअप करने आं तो फिर असां जुल्ले आं मेले पर, ठीक है ना। तो उम्मीद करने आं चंगा मेला उसी, बड़े बड़े सोहने और बहुत ही आला किस्म ने उत्थे ट्रक सन। तो उन्होंने एक किस्म का शो लगसी, फैसटीवल भी आखी सकने हो उत्थे जरा ना। होर भी मजीद भी उत्थे मामलात हो सन, वो भी तुसें जरूर दस्सां। तो चलो आई जो जुल्ले आं जी, हूँ राजे रंगी पहले पिकअप करने आं तो फिर असां जुल्ले आं। अच्छा जी हुण असां इत्थे पहुंची गए आं राजे रने शहर पहुंची गए हैं। तो हूँ राजे रंगी करसा पिकअप। तो असां हुण करने राजे रने वेट तो तकने कितनी देरी तक अच्छने। तो फिर असां जरा ना जुल्ले आं मेले पर, ठीक है ना जी। वालेकुम सलाम जी। आई रहे जी जिन्होंने सारा इंतज़ार जी, आई गए जनाब। हूँ तकने क्या माहौल माशरा है, सुबह सुबह ना टाइम अर्ली मॉर्निंग है। अस्सलाम वालेकुम मोतियां लियो, क्या हाल है जनाब? ठीक हो ना? सेहत ठीक ही है ना? आज कुदरती आ रही है, बड़ी चमक है। जनाब ट्रकों ने मेले नहीं सैर कराने। अच्छा कुत्थे हो रहा ट्रकों ने मेला, जरा दसो ना नजरिए की। नेवार्क। अस्सलाम वालेकुम सारे ने, क्या हाल है? मेरी तरफों खैर खैरियत ही ठीक ठाक ही हो। सब तो पहले जनाब तुसा की दुआ सलाम तो बाद जुले असा न्यूयार्क अज बहुत शानदार ट्रकों का मेला होना पाया। और तुसा की रंग बिरंग और खूबसूरत ट्रक दसा सोहने अच्छा माशाअल्लाह बिस्मिल्लाह माशाअल्लाह। अभी ला गया था असा इन्हां कोल कोई तजर्बा की नसा कोई मसा नहीं, सत बिस्मिल्लाह। ते चलो जी हुण असां जुल्ले आं तुसां टाइम ज़ाया किते बगैर। जी असां हुण जुल्ले आं बगैर तुसां टाइम ज़ाया किते आवां। तो मजीद जे रास्ते ने भी असां तुसें क्लिप दस्सां सफर जर्नी ने दौरान असां जे कुछ होसी। अच्छा जी असां इले नॉटिंघम शहर च इंटर हो चुके हैं जी। तो बस तकरीबन और अद्धे घंटे का रास्ता रही गया है जी। फिर असां अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंची जुलसा। तो फिर उत्थे जुली दा असां तुसां गी मजीद मामलात दसने हैं। ए तकीरो जी आवाम आई रही है, तुसां गी दसने हैं काफ़ी हुण रश हो सी है इत्थे। तकी सकने हो काफ़ी बंदे इंटर हो रहे हैं हुण। अच्छा जी असां हुण इंटर हो चुके हैं। तको जी बहुत ही ज़बरदस्त किस्म ने इत्थे ट्रक आए न। न्यूयार्क रिंग जगह का नाम है जी न्यूयार्क। बिल्कुल इंटर हो चुके हैं तो मजीद मामलात उनसों की दसने हैं। अच्छा जी असां हुण स्टार्ट करने ए तको स्टार्टिंग जड़ा ना इन्हां जरा ना करेना लगियां ना वो ट्रक जड़े ना इन्हां इत्थे खड़े किते न। तकी सकने हो बड़े खूबसूरत और आला किस्म इत्थे ट्रक हैं। वाह बहुत ही खूबसूरत ट्रक जी, तकी सकने हो जी ना क्या ही बात है। फुल शो कराने हैं जी तुसां की सना। सो ब्यूटीफुल। तको जी किस तरह चमकी रहा जी। टायर तको जी, रिम तको इसने किस तरह चमकने जनाब, बहुत ही आला किस्म जी। असां तुसां की इस ट्रक ना हुण इंटीरियर दसने हैं जी। तकी सकने हो कितना नाइस इसका इंटीरियर है।
are beautiful. Amazing, it's really amazing. तको जी यूके ने ट्रक जी, कितना ही खूबसूरत ट्रक है। ये रिकवरी ले ट्रक है जी। अगर सुना ट्रक शरक ख़राब होना है तो रिकवरी करने वास्ते राजा साहब भी साढ़े मसरूफ़ है जी वीडियो बनाने में। क्या ये ट्रक तक सकने हो बहुत ही पुराना है, लेकिन तको कितना ही खूबसूरत है। किस तरह बचा हुआ ट्रक है। ये तक सकने हो जी जड़े पुराने ट्रक है। Midlands Truck and Van Limited, here for all our customers with dedicated experience. We put our customers first. We listen, analyse. ओ तक सकने हो जी अमेरिकन ट्रक खलते आ। Requirements properly. तक सकने हो जी कितने ही बहुत ही आला किस्म के ट्रक ने। ऐ तो कोई इस ट्रक ना ओनर है जी। तो कोई हर एक चीज़ चमकनी है इन्होंने जी। ये हालांकि बहुत ही पुराना ट्रक है। ट्रक जरा तुम तकी रहे हो 19 साल पुराना ट्रक है जी, लेकिन इसने तको किस तरह इन्हें बचाई तो रखे आ। ना क्या ही बात है जी। 2022 मॉडल ट्रक तको जी। इस लैनी सारे स्केनिया खलते हुए थे। स्केनिया एक बहुत ही अच्छा ब्रांड है जी। बहुत अच्छे ट्रक होने इन्होंने। तकी सकने हो जी अमेरिकन स्टाइल ट्रक है जी। ना क्या ही बात है जी। ना तको ना क्या ही बात है जी। बहुत ही आला किस्म ना जी। Each featuring a strong truck-based chassis at its heart. The all-electric Iveco E-Daily, with its class-leading 3.5-ton towing capacity, promises to be the same daily, just electric. Whilst with the तको आवाम में किस तरह आई रही है जी इत्थे। rigid configurations, no matter what lies on the road ahead, it's ready for heavy-duty missions up to 40. तको ना रिम किस तरह चमकने इन्होंने जी। क्या ही बात है। किस तरह इन्हें मेंटेन किए हुए इन ट्रकों की। बहुत ही खूबसूरत। ना क्या ही बात है जी। क्या ही बात है। बहुत ही खूबसूरत। तकी सकने हो जी FG बॉन्ड एंड सन कंपनी ने ट्रक इतना खलते हुए बहुत ही खूबसूरत ट्रक जड़े ना तुसें नज़ारा कराने आ। तको ना क्या ही बात है जी। ना तको किस तरह चमकने जी हैं जी। इन्होंने रिम तको इन्होंने बॉडी तको मैना क्या ही बात है। तकी सकने हो जी बहुत ही खूबसूरत FG बॉन्ड एंड सन कंपनी ने ट्रक है जी। तकी सकने हो जी अपने ट्रक की टचिंग कर ही रहा है थोड़ी बहुत। तकी सकने हो बॉक्स जरा स्टील का बनता है और रिम इसने कितने ही बहुत ही खूबसूरत जी डिफरेंट किस्म ने न, लेकिन बहुत ही बेहतरीन।
तकी सकने हो जी मॉन्स्टर ट्रक इधर भी खलोते हैं ना साढ़े राजा साहब इंजॉय कर ही रहे थे फुल माहौल ही च राजा और क्या ही बात है तकी सकने जी रेड ब्यूटीज स्कैनिया वोल्वो सारे ब्रांड्स इतना मौजूद है जी डेफ स्कैनिया वोल्वो मर्सिडीज बहुत ही खूबसूरत जनाब ये सारे रिकवरी वाले ट्रक खड़े हैं जी यहाँ तक सकने हो जी वोल्वो ना बहुत ही खूबसूरत ट्रक ये जड़े अगे जंगले लाए हुए ने मजीद इन्होंने ट्रकों की खूबसूरती देने जी बहुत ही खूबसूरत लगने ने फिर की सकने हो जी बहुत ही खूबसूरत ट्रक BM कंपनी आयरलैंड नहीं है जी उन्होंने ट्रक इतना खलते ना चेक करी सकने हो बहुत ही खूबसूरत ट्रक सारे सेम कलर सेम एवरीथिंग सेम जी स्मॉल ट्रक भी जा रहा जी बेबीज वास्ते बच्चियों वास्ते हाँ मैं ना जी क्या ही बात है जी खूबसूरती चेक करो जी इस ट्रक की ये रिकवरी वाला ट्रक है जी मैं ना क्या ही बात है बहुत ही खूबसूरत ये दो जो ट्रक परली साइड जो खलता है वो भी रिकवरी वाला ट्रक है ट्रक आई रहे बच्चे चलाई रहे हेलो यू राइट तक किसको जी रिकवरी कर ही रहा जी बच्चा मैं क्या ही बात है जी अमेजिंग हाँ तो कुछ छोटे बच्चे भी ट्रक चला ही रहे जी ट्रका की रिकवर खड़े कर ही रहे ना हाँ क्या ही बात है जी बहुत खूबसूरत ट्रक तक जनाब लेकिन यह जरा ट्रक है ना मैं ना इसकी खूबसूरती नहीं क्या ही बात है जी तको जी इन्हें बिल्कुल ही ना जमीन ने नाल भाले आ शाख जड़े इन्हें बिल्कुल थल्ले भाले बिल्कुल जमीन नाल टच होए आ लेकिन बहुत ही खूबसूरत ट्रक है जी बिल्कुल तकी सकने हो जमीन नाल टच होए आ क्या ही बात है जी बहुत ही आला चेक करी सकते हो जी डेफिनो ट्रक बहुत ही खूबसूरत जी बहुत खूबसूरत किस तरह चमकना जी इसने सो अपना मुंह भी तकी सकने हो शीशे हाल चमकी रहा तो हूँ इंटीरियर दसने जी इस ट्रक है ना इंटीरियर चेक करो जनाब क्या ही बात है जी But the thing is, you got to maintain this color. क्या ही बात है जी सीटा चेक करो जी बहुत ही खूबसूरत इंटीरियर है इस चीज ना क्या ही बात है जी तक इसका जी विलियम्स टॉबट WS कंपनी ने बनाया जी बहुत ही खूबसूरत ट्रक इन्होंने जी
लातादार ट्रक इतना मौजूद है जी। मैं ना क्या ही बात है तो को जी 20 साल पुराना ट्रक है, लेकिन इसकी खूबसूरती चेक करो। जितने ट्रक बाहरों खूबसूरत है ना, इतने अंदरों ही ज़्यादा खूबसूरत है जी। इन्होंने क्या ही बात है जी। मैं ना क्या बात है इस ट्रक का नहीं जी। V8 इंजन है जी इसना, बहुत ही ज़बरदस्त। इसने ग्रिल हाली चेक करो जनाब, इतना खूबसूरत ट्रक जी। जड़ा ट्रक तक सो तुम आखो ये जड़ा ना उसने तो ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत ही इतना खूबसूरती है जी ट्रकों च। ये बहुत ही कोई पुराना ट्रक है जी, पता नहीं कड़ा मॉडल हो सी है, लेकिन तको ये कितना जरा मेनटेन रखे है इन्होंने। ट्रैक्टर भी चेक करी सकने हो जी, ये कोई बहुत ही पुराना लगी रहा है। पहला एक्सपीरियंस है जी फर्स्ट फेस्टिवल जश्न ना, लेकिन बहुत ही मज़े ना जी। कसम जी ट्रक तकने तो दिल खुश हो जाना जी, बहुत ही खूबसूरत ट्रक हैं जी। तो कोई ना किस तरह इन्ना की मेंटेन रखे आ, खूबसूरती चेक करो जी। येलो ब्यूटी चेक करो जी। डेफ ट्रक चेक करो जी। मैं ना क्या ही बात है इसने जी। इसने तुस आने हो सो शीशे को नहीं बाहर लगे न, इसने बाहर वो कैमरा लगे या तुम तक्की सकने हो सो, तो मुड़ी कैमरा तुसा की अंदर जरा दसना है सारा स्क्रीन पर। बहुत ही खूबसूरत जी। तक सकने हो जी वोल्वो ग्रे कलर जी, बहुत ही खूबसूरत जी। हज़ाराने साहब जिथे ट्रक मौजूद है जी। असा ट्रक फेस्ट के अंदर जितने भी ट्रक तके ना, सारे ट्रकों ना ये बादशाह है जी। बहुत ही खूबसूरत जी। चेक करो जी, इसना इंटीरियर भी इतना नाइस है ना, जिस तरह ये बाहरों है ना इस तरह बिल्कुल अंदरों ही नज़र आई रहा जी। मैं ना क्या ही बात है जी। अच्छा जी, हूँ अस अंदर ना व्यू चेक कराने, जितना ये ट्रक बाहरों खूबसूरती इतना ही अंदरों ही खूबसूरत तको जी। आज अस जितने भी ट्रक फेस्ट ने अंदर ट्रक तके ना, सारे खूबसूरती लिहाज सब तो ज़्यादा है। चेक करो जी। मैं क्या है वो तो कुछ बहुत ही आला जी। मजीद बाहर भी दसने हैं जी इसना।
तकी सकने हो नाज़रीन स्टॉल भी लगे नहीं था स्वीट्स तकी सकने हो जी इस ट्रक ने पीछे इन्हें पूरा कैफे बनाया है जी एक और ब्यूटी चेक करो जी मैं ना क्या ही बात है जी बहुत ही बेहतरीन ट्रक फेस्ट है जी बहुत ही मज़ा आ रहा बहुत इंजॉय कर रहे हैं बहुत ही खूबसूरत ट्रक है इतना जी कंपनी ने ट्रक आए जी बहुत ही खूबसूरत ट्रक जी ट्रक ना बच्चा भी चेक करी सकने हो जी बहुत खूबसूरत जी वैन चेक कराने हैं जी बहुत ही खूबसूरत वैन बिगड़ी कार बनता है अंदर इसने इंटीरियर चेक करो जी इसना You bent yourself, yeah? Yeah, me and my dad built it, yeah. Oh, it's amazing. Yeah, How much cost? We've got £17,000 in it. All. Yeah, fully done, all out. And how many liters water inside? 60 to 80 litres water tank. And how many bed inside? 4 berth. Oh, Yeah, that's we've got some beautiful. top bed as well. Oh, yeah, this one. Beautiful. Beautiful, यार. सिटिंग प्लेस आपको मिलेगी यहाँ पे बैठने की और ये देखें यार बहुत ही कंफर्टेबल यार खाना खा सकते हैं बैठ सकते हैं विंडो अच्छा उसके साथ आपको किचन 4 बंदों के सोने की जगह है यहाँ पे जी सर क्या समझते हैं मज़ा आ गया जी क्या बेहतरीन है जी जो इंटीरियर इसका खूबसूरत है यार ये देखें यार कलर चेक करें इसका यार ब्यूटीफुल आओ जी सर आसम चल रहे हैं जी चल रहे हैं जनाब Superman to Indian there from Josh. Just getting ourselves all excited to go. After that, getting all those timings wrong, books there. Tired. Nice little inside whip there, a little bit better. मोटरसाइकिल ट्रिक्स ये देखें क्या बात
देखें कि ये बहुत थोड़ा सा चला है और उसका प्रॉपर अच्छा जी हुण अपने विलाग ना करने असां अज एंड ते उम्मीद करने तुसां कि अज ना विलाग बहुत पसंद आया उसी असां इत्थे बहुत ही खूबसूरत ट्रक तके न ते तुसां भी उम्मीद करना तुसां भी इंजॉय किया उसी ते प्लीज़ हमारे चैनल की सब्सक्राइब करी ओड़ो ते मजीद तुसां की आने वाली वीडियो ताकि मिली सकन ते अल्लाह सुनने वाला है अपना रखिया है बहुत सारा ख्याल।